आप खरीदारी तो करना चाहते हैं, लेकिन इंतजार है 30 जून का, इसीलिए कि 30 जून के बाद इलेक्ट्रॉनिक्स मसनूआत की कीमतें कम हो जाएंगी। लेकिन कैसर इलेक्ट्रॉनिक्स के होते हुए आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हमने कीमतें पहले ही 30 जून वाली कीमतों के मुताबिक कर ली हैं। इसीलिए फ्रिज, एसी, रूम कूलर, LCD और माइक्रोवेव ओवन खरीदने के लिए अपने करीबी कैसर इलेक्ट्रॉनिक्स के शोरूम पर विजिट करें और कम कीमतों का भरपूर फायदा उठाएं। कैसर इलेक्ट्रॉनिक्स, हमारे रेट्स इलेक्ट्रॉनिक्स में सबसे कम।